हेलो फैमिली, किद्दा जी? होप तो सारे बहुत ही वधिया हो गए। वेलकम टू आवर चैनल बहल ब्रदर्स। ते असीं तुहानूं कहा सी कि पहले व्लॉग नूं तुसीं 1 लाख रीच लैके जाणी है, तो आपां नैक्सट पार्ट अपलोड करांगे। ते 1 लाख अपने हो चुके ने, नवा पार्ट तुहाडे अगे है। लास्ट तक व्लॉग नूं जरूर देखियो, मम्मियां दे रिएक्शनस ने, इहनां दे लव स्टोरी अगे कंटिन्यू आ। छोटा जिहा रहेगा, बस ज़्यादा लंबा नहीं। हुण आपां खिंचांगे नहीं इहनूं, फटाफट चलदे हां वीडियो च। एक सैकेंड होल्ड करना। तुम लोग ऐसे चलते जा रहे हो, तुम्हारे घर वाले बीच में नहीं आए? तुम्हारे रिलेशन आए थे ना, जब मैं अपनी मम्मा को लेके आई थी, फिर इनके मम्मा मेरे से मिलने आए थे। तो सुनो मेरी बात, ये लोग समझ रहे हैं कि हम ही पंचायत कर रहे हैं। चलो बड़े करो। मैंने ना एक्चुअली घर वालों के इंटरव्यू पहले से ले रखे हैं, इन लोग को नहीं पता है। आप पहले वो देखो, उसके बाद आगे कंटिन्यू करते हैं। हाँ जी, तो आज साढ़े नाल बैठे ने साढ़े मम्मी जी। ऐसा सानू दसनगे कि इन्हां दे, मैं हुण पंजाबी जिस करके आ चुका, बिकॉज मम्मी ना पंजाबी चलती है, ठीक है जी। तो मम्मी जी, तुहाडे पहले रिएक्शन की सी, तुहाडी हुण होण वाली नूं नूं बण गई नूं नूं वेख के? मतलब तुसीं फर्स्ट टाइम उन्होंने देखिया, किद्दां मिले, की गल्लां बातां होईयां, किद्दां रहा? ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਇਦਾਂ ਸੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਇੰਨੀ ਇੰਨੀ ਦੇਰ ਤੂੰ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ? ਕਹਿੰਦਾ ਮੰਮਾ ਮੇਰੀ ਫਰੈਂਡ ਹੈ। ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਬੇਟਾ ਦਿਖਾ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਫਰੈਂਡ ਤੇਰੀ। ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ, ਪਰ ਉਹ ਲੜਕੀ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਝਿਜਕ ਰਹੀ ਸੀ। ਉਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਹਏ ਮੰਮਾ ਆ ਗਏ, ਮੰਮਾ ਆ ਗਏ। ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਮਸਤੇ ਕਰਕੇ ਸਾਈਡ 'ਤੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪ੍ਰਿੰਸ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਬੇਟਾ ਜੇ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਆਉਂਦੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਅਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮੰਮਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਹਾਲੇ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਝਿਜਕਦੀ ਹੈ, ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਆ ਜਾਏਗੀ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਹਾ ਪ੍ਰਿੰਸ ਬੇਟਾ ਤੇਰੀ ਫਰੈਂਡ ਹੈ ਨਾ? ਅਤੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਮੰਮਾ ਫਰੈਂਡ ਹੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੰਮਾ ਮੇਰਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਹੀਂ ਬੇਟਾ, ਹਾਲੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਰੁਕ ਜਾਓ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਦੂਰ ਹੈ ਹਾਲੇ ਉਹਦਾ ਘਰ, ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਵਾਸਤੇ ਹਾਲੇ ਸੋਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਤੇਰੇ ਪਾਪਾ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਆਪਣੇ ਵੱਡੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਕਿ ਹਾਲੇ ਆਪਾਂ ਇੰਨੀ ਜਲਦੀ। ਤੇ ਆਹ ਤਾਂ ਵਰਚੁਅਲ ਦੀ ਗੱਲ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਵਗੈਰਾ ਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ, ਦੇਖੇ? ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਮਿਲੇ ਉਦੋਂ ਕੀ ਸੀ? ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਸਾਨੂੰ ਹੋਇਆ ਕਿ ਇੰਨੀ ਦੂਰੋਂ ਕੁੜੀ ਆਈ ਹੈ, ਆਪਣੀ ਮੰਮਾ ਨਾਲ ਆਈ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਮਨ 'ਚ ਫਿਰ ਵੀ ਡਰ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਮਿਲੇ ਨਹੀਂ, ਗਿਲੇ ਨਹੀਂ, ਇੱਦਾਂ। ਐਕਚੁਅਲੀ ਇੱਦਾਂ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਭਾਬੀ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੰਮਾ ਸਾਡੇ ਘਰੇ ਆਏ ਸੀ। ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਵੀ ਵਰ ਲਾਈਕ ਕਿ ਜਸਟ ਫਰੈਂਡਸ ਆਏ ਨੇ, ਬਿਕੋਜ਼ ਉਦੋਂ ਨੇ ਖਾਸ ਨਾਲ ਰਿਵੀਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਆਫਟਰ ਦੈਟ ਜਿੱਦਾਂ ਆਪਾਂ ਮਿਲੇ, ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਹੋਈਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿਲੇ ਫਸਟ ਟਾਈਮ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਦੇਖ ਕੇ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗਿਆ? ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਹਾਂ ਆਹੀ ਮੇਰੀ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਨੂੰਹ ਹੈ? ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਇੱਦਾਂ? ਹਾਂ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲੱਗਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਫੈਮਿਲੀ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ, ਆਪਣੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ, ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸਲਾਹ ਲੈਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਨਾ ਕੁਝ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸੀ। ਇਸ ਲਈ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਡਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਰਨੀ। ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਹਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਰਕੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਅੱਗੋਂ ਕਦਮ ਚੱਕਿਆ। ਫਸਟ ਟਾਈਮ ਸੀਗਾ ਜਦੋਂ ਆਏ ਸੀ ਭਾਬੀ, ਉਦੋਂ ਹੋਟਲ 'ਚ ਰਹੇ ਸੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਜੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਮਾੜੇ ਜਿਹੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ 2 ਘੰਟੇ ਜਾਣਾ, ਕਿਆ ਦੇ ਲਈ ਜਾਣਾ, ਘਰੇ ਬੈਠੋ, ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ, ਨਾਲੋਂ ਵਿਆਜ ਪਿਆਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਚੇਂਜ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਮਤਲਬ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕਾਫੀ ਡਰਾਸਟਿਕ ਚੇਂਜ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਆਹ ਸਾਡੀ ਮੰਮੀ ਜੀ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਤਾ ਕੀ ਕੀ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਸੀ, ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਭਾਬੀ ਜੀ ਦਾ ਵੀ, ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀਰਾ। ਹੁਣ ਭਾਬੀ ਜੀ ਤੇ ਮੰਮੀ ਜੀ ਦੇ ਵੀ ਥੋੜੇ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਜਾਂ ਕੀ ਮਾਈਂਡ ਸੈਟ ਆ ਉਹ ਸੁਣ ਲਓ। ਬੇਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਲਿਆਂਦਾ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਬੇਟੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਬਣਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ, ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ। ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ। तो हाँ जी आंटी जी, आपके रिएक्शंस, आपके दामाद, मतलब आपके कुंवर साहब को देख के कैसे थे फर्स्ट टाइम जब हम उनको मिले, या आपने उनको देखा, या क्या रिएक्शन था? फर्स्ट टाइम उनसे मिली नहीं थी, मैंने उनसे मोबाइल पे बात की थी ओवर कॉल। अच्छा। जब मेरे से रूपल ने फर्स्ट टाइम बात कराई, मम्मा नहीं, पहले उसने रूपल ने मुझे मोबाइल पे दिखाया था, मम्मा ये ना मैंने इंस्टा पे हाई भेजा है, देख ये लड़का ठीक लग रहा है ना, मम्मा फ्रेंड बना सकती हूँ ना मैं? मैंने इसको बोला मतलब पनी है कहाँ पे, तो कह मम्मी ये तो नहीं पता मुझे, पर फिर इससे मुझे दोबारा देख के बताया, मम्मा मम्मा बड़ी दूर है लुधियाना। मैं कहा फिर, कहने लगी कि पर मैंने तो हाई भेजा ना, कोई बात नहीं होगा तो ठीक है, नहीं तो ना ऐसे ही फ्रेंड ही बनाना ना मैंने। मैंने कहा ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद में इसने मुझे बताया, मम्मा मेरे को जवाब आया। मैंने कहा अच्छा। फिर ये धीरे धीरे बातें करने लगे, फिर मैंने इसको बोला, मैं कहा तू किससे बात करती है मुझे बता, वो जिनसे हाई किया था ना मैंने, उनका जवाब आ गया। फिर मैंने इसको पूछा, तो आपने कभी सोचा था वो हाई आज यहाँ तक पहुँच जाएगी, मतलब कभी आपको लगा था कि? नहीं, सोचा तो नहीं था। और मैं सही बताऊँ ना, प्रिंस से मुझे बात करके ऐसे लगा था एज ए फ्रेंड बात करते हैं, मतलब रूपल इतनी दूर के लिए नहीं सोचेगी। लेकिन रूपल ने फिर मुझे जब बोला ना मम्मा कि मुझे जाना है बर्थडे पे, और इन लोगों की बातें बातें होती रहती थी, तो मुझे पता लगा, बीच में इसने बात करनी भी बंद कर दी थी। फिर इसने मुझे दोबारा बताया कि मम्मी हमने दोबारा बात बात करनी शुरू कर दी है अब। तो मतलब भाभी आपको बताते हैं टाइम टाइम पे कि ये हो रहा है? वो उसकी ये बहुत अच्छी आदत है, चाहे वो कुछ भी करे वो मुझे जरूर बताती है,
चाहे वो कोई अच्छी बात हो चाहे गलत भी हो जाए तब भी वो मुझे जरूर बताते। तो समझ रहे हो, घर वालों को बताया करो चीजें। हाँ, ये बहुत जरूरी है। और वैसे प्रिंस बहुत अच्छे हैं, अभी मुझे अपनी बेटी के लिए बहुत अच्छे लगते हैं, बट उस समय शायद मैं इतना घुला मिली नहीं थी, पता नहीं था कुछ, तो थोड़ा बहुत होता ही अपने बच्चे के लिए, डर लगता है इंसान को। तो जब आपने ओवर कॉल बात की तो क्या बात हुई आपके फर्स्ट टाइम उनसे? प्रिंस ने मुझे एक डायलॉग मारा था, पता नहीं कुछ पूछा था इन्होंने मुझसे, तो मैंने इनको जवाब दिया, तो रूपल का और मेरा सेम जवाब था, तो इन्होंने मुझे बोला कि जैसी मम्मी वैसी बेटी। मुझका है, मैंने तो गुस्सा आया, गुस्सा नहीं आया मुझे, मतलब मुझे लगा कि इन्होंने कितनी जल्दी हम लोगों को जज कर लिया। और जब मैं फर्स्ट टाइम प्रिंस के घर आई थी तो मुझे भी डर लग रहा था, क्योंकि पहली बार हम घर से इतनी दूर निकले थे, मम्मी बेटी हम कभी कहीं दूर इतनी दूर गए नहीं अकेले, तो मैं जब इनके घर आई थी तो मुझे खुद को भी डर लग रहा था भी किसी के घर। तो इसलिए आपने भाभी को अकेले नहीं भेजा, साथ है उनके, ऐसा? अकेले तो वैसे वो कहीं जाती नहीं है, लेकिन अच्छा। फिर भी वैसे भी इतनी दूर हम अकेले भेजते भी नहीं, बाकी अब तो फिर आना जाना लगा ही रहता है। तो अब हम बर्थडे पे इधर उधर वो मिलते रहते हैं, तो हम हमारा हर महीने एक महीना भी हमारा छूटता नहीं है, हर महीने हम तो एक घर वहाँ है एक घर यहाँ है, आते हैं जाते हैं, आते हैं जाते हैं। तो ये थे अभी प्रिंस के लिए मैं कह सकती हूँ मेरी बेटी के लिए बहुत अच्छे हैं, बस थोड़ा गुस्सा जा रहा है। तो कोई कोई दो बेस्ट चीजें जो आपको लगते हैं आप उनके बारे में बताना चाहते हो? हाँ, बेस्ट चीजें हैं उनमें, वो केयरिंग है, वो मुझे अच्छा लगता है, वो केयर करते हैं, और थोड़ा उनके अंदर जो फैमिली वाला एक रोल है वो मुझे बहुत अच्छा लगता है, वो फैमिली के साथ में जो रहना बैठना उठना उनको अच्छा लगता है, वो मुझे भी बहुत अच्छा लगता है, क्योंकि अपनी फैमिली के साथ बच्चे को रहना चाहिए, जो बच्चे फैमिलियर होते हैं ना वो अपनी वाइफ के साथ भी अच्छे होते हैं। तो ये थे इनके विचार, वो थे उनके विचार, अब आते दोबारा इन दोनों पे। तो वो वाला एक्चुअली मैंने पहले से रिकॉर्ड कर रखा था, वो इनको शो नहीं करना था इसलिए पहले रिकॉर्ड कर लेते मम्मी के साथ सीक्रेट में, वो आप लोग बाद में ब्लॉग में देख लेना। तो अभी हम थे, आपने बात करने इनसे बंद कर दी थी, क्यों बंद कर दी थी? मैंने इनसे बात करनी बंद कर दी थी क्योंकि मुझे ऐसा लगता था ना 3 महीने हो गए थे, बहुत ज्यादा अटैचमेंट वगैरह भी हो गई थी, मुझे डेली कॉल वगैरह करते थे, हम मैसेज पे बात करते थे, तो फिर मुझे ऐसा लगने लगा कि लुधियाना पंजाब, मैं दिल्ली से, मैं कभी पंजाब नहीं गई, वो कभी दिल्ली नहीं आई, तो मुझे था कि आगे भी कैसे ही जाएंगे आएंगे ना, और कौन ही फैमिली वालों को इतना मनाएगा, मुझे ऐसा लगता था कि कोई नहीं माना तो फिर क्या करेंगे, तो फिर मैंने ना अपने आप से इनसे बात करनी बंद कर दी थी, मतलब मैं इनके कॉल्स तो नहीं अटेंड करती, मैसेज का रिप्लाई नहीं करती। हाँ, फिर मेरा बर्थडे आया था, मेरे बर्थडे पे इन्होंने विश किया, तो मैंने एक दो बार इनसे पूछा कि आपने बात करनी क्यों बंद की, तो इन्होंने रीजन बताया कि यार आप दूर रहते हो, हमारा आगे कुछ होगा या नहीं होगा, फिर मैंने बोला कि अगर कल का सोचे रहोगे तो आज खराब हो जाएगा, तो फिर इसने घर वालों से भी मम्मा को कहा। तो अच्छा, यही सोच के मान लो आपने सोचा कि फ्यूचर का क्या सोचना है, आपने इनसे बात करते थे, फिर किसी और से बात करते थे, किसी और से बात करते थे या सिर्फ इनसे बात करते थे? तो कहना क्या जाता है, मतलब मैं पूछ रहा हूं कि डिड यू भाई ज्यादा सीरियस ना हो, तो पैसे नहीं लगते, स्टार्टिंग में तो ऐसा होता है कि उनको भी शायद मुझ पे इतना ट्रस्ट नहीं होगा, लेकिन बाद का मुझे पता है, मुझे ट्रस्ट हो गया था जब, तो मुझे पता है कि देखना बताऊंगी और तीनों में इनका गुस्सा होगा, जब बंदे को गुस्सा रुपल भी छोड़ जा, रुपल दूर जा, रुपल उधर जाके बैठ जाए, तो कोई समझ नहीं आता, ऐसे करके बोल दी जाएंगे। और अगर गुस्से में है तो मैं चाहे 10 फोन कर लूं चाहे 20 फोन कर लूं, फोन काटने ही काटने हैं, एक भी कॉल जनाब नहीं उठाएंगे मेरा, और फिर हार के 21वां कॉल उठाएंगे तो बोलो, ऐसे करके बैठे रहेंगे, फिर जब तक मैं आगे से कुछ बोलूंगी नहीं पूछूंगी नहीं, नहीं बोलेंगे, बिल्कुल नहीं बोलेंगे, चुपचाप बैठेंगे, चाहे 1 घंटा हो जाए, 1.5 घंटे, 2 घंटे। और तीसरी चीज इनकी तीन होगी, सॉरी इतना गुस्सा भरा है तुमने तो, अरे मैंने गलत कह दिया ना बोल के कि गुस्से वाली बात पूछ लेते हैं, आप बताइए। हाँ, इनका ये कि कई बार गुस्से में बदतमीजी से बोल देते हैं, जैसे कि कई बार एक दो बार तो धक्के मार के चलेगी, कोई बात होगी, ऐसे मैं फोन चला रहा था, इन्होंने मेरे को बोला कि फोन छोड़ दो, इसने मेरे हाथ से फोन खींच लिया, मैं फोन खींचने गया तो मेरा पैर इनके बाजू पे लग गया, तो गलती से लग गया, तो ये चीखने लगी, धक्के मारने लगी, जाओ यार उधर के बैठ दो, तो गुस्सा और ये अपनी जिद भुगाते हैं पूरी, जैसे कि जैसे इन्होंने बोल दिया, अगर मैंने बोल दिया कि 12 बजे हमने जाना है,
कहाँ पे? मतलब कॉल कट करके। अच्छा। तो नहीं भाई साढ़े बार फोन कट करके दिखा हुआ, कट करके दिखाओ। कल से फोन नहीं इशू है, वो तो कल से फोन नहीं आएगा आपको। तीसरा, तीसरा हाँ, खाना नहीं खाना, बाहर से जो मर्जी खिला दो उनको। तो आप चाहते हैं अपनी तीन आदतें बदल लें? हाँ। और आप चाहते हैं तीन आदतें बदल लें जो तुम लोगों नहीं करने वाले? मुझे पता है ना तुम दोनों का, और तू मजे लेने वाला बीच में, तो बस मैं तो एंकर हूँ। तो गाइस अंकल, मैं क्या बता रहा था आप लोगों को कि आप लोग की जैसे कि अभी सगाई हो चुकी है, तो मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा, पहले आप इनको कोई सलाह देना चाहेंगे कि इनको क्या करना चाहिए? जो व्यूअर्स हमें देख रहे हैं, अगर वो रिलेशन चला रहे हैं, वो सोच रहे हैं रिलेशन चलाने का, तो उनको कोई टिप्पणियां देनी चाहेंगे? भाई रिलेशन में जरूर आना, मगर शादी जल्दी मत करना। तो रिलेशन में आने क्यों है फिर? नहीं रिलेशन चलाओ, क्यों चलाओ फिर? आपका जवाब हो जाए, रिलेशन में फ्रेंड रहो यार। आप फ्रेंड भी क्यों रहो? देखो मैं बताती हूँ, तुम लोग फ्रेंड रहोगे है ना, तो फिर बंदे को शॉर्ट ही नहीं होती, बंदा कहीं दूसरा चला जाएगा, कहीं और चला जाएगा, फिर क्यों रहेगा तुम्हारे साथ में? तुम बताओ मोटिया। और अगर तुम लोग रिलेशनशिप में हो और किसी को कमिटमेंट नहीं कर रहे हो तो भी गलत है, कमिटमेंट करनी बहुत जरूरी है। इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि रिलेशनशिप हो तो फैमिलीज में दोनों में पता होना चाहिए, ताकि वो रिलेशनशिप आगे तक पर्टिकुलर कुछ पीरियड के बाद ना, मैंने आज रिलेशन स्टार्ट किया, मैं कल बता दूं परसों मेरा ब्रेकअप, मम्मी बोले हां जी कहां कि नहीं, हां जब तुम्हें पूरा ट्रस्ट हो जाए कि रिलेशनशिप हां अब ऐसा वाला है कि यही है जो भी है, क्योंकि पहले हर चीज देखनी पड़ती है, देखनी पड़ती है, जब बंदा वेल सेटल्ड हो जाए, सब कुछ हो जाए, फिर घर पे बात। ये तो आपस में मुद्दा छिड़ गया। हाँ। तुम लोग क्या, मैं समझ गया तुम लोग किस टॉपिक पे चल रहे हो, पॉटिक पे चल रहे हो, टॉपिक टॉपिक। तो आप लोग के अकॉर्डिंग व्हिच इज द रियल, व्हिच इज द कोई क्या हिंदी में बोलते हैं, व्हाट इज द रियल, व्हाट इज द एग्जैक्ट एज टू बी इन अ रिलेशनशिप, योर ओपिनियंस? ऐसी कोई खास एज नहीं होती, और 18 प्लस तो मतलब होना ही चाहिए, नहीं तो वो निभा नहीं पाएंगे। 20 प्लस। और शादी के लिए? शादी के लिए 28 29 60 कर लो, 60 में कर लो, तुम क्या करने शादी करके छोड़ो, इधर बात कानून में। तो आपके अकॉर्डिंग शादी के लिए या लाइफ में आगे बढ़ने के लिए करने के लिए चीज़ें, एक कॉल आया, दो मिनट का होल्ड कीजिएगा। हाँ, पैसा जरूरी है, प्यार जरूरी है, प्यार जरूरी है, पैसे साथ में भी कमाते तो रहोगे, शादी करो तुम, कल मंगलम भगवान विष्णु मंगलम कर, मंगलम कुंडली काक्षर मंगल आयतन, और यहाँ से तुम दोनों पति पत्नी हुए, तो ये क्या था? एक एक झटके में इसने पति पत्नी बनाया। तो गाइस पार्ट टाइम पंडित भी हो, तुम लोग कांटेक्ट कर सकते हो, नीचे नंबर है मेरा, कॉल कर लेना। और ये कॉल है एग्जैक्ट बढ़िया वाली कॉल, ठीक है? तो मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि इनकी खटमट इनकी पिटपिट चलती रहेगी। तो अभी फिलहाल के लिए ये व्लॉग हम यहीं पे समाप्त। नहीं नहीं रुको रुको, अभी इसका लिए ही नहीं हमने इनसे, अब इनका इंट्रो लेंगे। हां क्या था उसके लिए? आ जाओ भाई इधर, आ जाओ इधर बैठो। हाँ जी, तो जब पहली बार आपने इनसे कॉल पे बात की तो आपको कैसा लगा? हमने पहली बार कॉल पे कितनी देर बात की थी? हमने पहले एक मिनट, आपने आप बताइए। हमने पहली बार कॉल पे बात की थी 2:30 बजे से लेकर सुबह 7:30 बजे तक। अगर इंसान को अच्छा नहीं लग रहा होता तो वो इंसान से बात नहीं करता, तो इसका मतलब बहुत अच्छा लगा था। तो पहली बार जब इनको लेने जाना स्टेशन पे तो आप इतने नखरे क्यों कर रहे थे? क्योंकि वो पर्सनल मेरे को इतना प्रैक्टिकली नहीं, 5 घंटे बात करके पर्सनल चाहिए देखो। तुम लोग छोड़ो नहीं मेरे पे, तू नहीं है बोल, ये मेरे पास माइक अच्छा खासा, ठीक है? आई हैव अ बिग बजट ब्रो, ये पकड़ यार, हल्के में ले रहे हो। हाँ जी, क्या बात कर रहे हो? अगर जब आपको लेने जाना था, जनता जाना चाहती है, तो थोड़ा पीछे पीछे हो जाओ, ऐसे लग रहा है कपड़ा तो पूरी एकदम से। इतने आप क्यों मतलब गुस्सा कर रहे थे जब मैंने बिकॉज आपको पता था कि आप लेने जा रहे हो, आप एयरपोर्ट मेरे को कॉल करोगे, आई डोंट हैव दैट टाइम कंडीशन, हाउ आई एम एबल टू लेने जा रहा था, दो साइड हो जाती, तू चुप। मैंने उन्होंने मेरे को गिफ्ट लाने के लिए बोला था और आपने बोल दिया इनको जाके ले आओ, सो इट्स योर फकिंग फॉल्ट। चलो मैं आपके लिए फोन लेने गया था उस टाइम ओके 13 प्रो मैक्स बस आराम से। अच्छा सेकंड क्वेश्चन मैं पूछूंगी, चलो पूछो कि फिर आपको कैसा लगा मुझसे मिलके? ऐसे नहीं एंकर पूछते, कैसा लगा तुमको मुझसे मिलके? पहली बार जब मुझे बहुत अच्छा लगा था, मेरे को एक्चुअली जब तक इंसान से वाइब नहीं मैच होती है तब तक मैं उससे बात नहीं कर पाता, तो मुझे वाइब बहुत अच्छी लगी थी फर्स्ट टाइम बात करते। आपने कभी सोचा था कि ये आपके भाभी बनेंगी? हां कब, बहुत पहले सोच लिया, पहली बार बात हुई थी कि बस अभी मुझे देवर जी बस तुम भाभी
मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि ये तो बंदा मेरा लाइफ पार्टनर है पर वी आर बेस्ट फ्रेंड्स, मतलब हमारे एक एक कांड के बारे में हम दोनों को खबर है, इसको भी नहीं पता होगा, जो इनको भी नहीं पता होता हम दोनों को पूरा पता होता। तो आपको अपनी भाभी में क्या क्या क्वालिटी चाहिए थी? चाहिए थी जो जो चाहिए थी सब मिल गया। क्या क्या चाहिए थी वैसे? जैसे कि घर वालों को अंडरस्टैंड करे और मतलब फैमिली में घुलने मिलने वाला, तेरे साथ तेरा वाइब मैच हो ना। मेरी वाइब जब तक मैच नहीं तब तक हाई नहीं होनी थी ना, मेरी वाइब मैच है तब तो स्टैंप लगी। क्या बात कर रहे हो, कैसी बातें कर रहे हो? बैठ जाओ, बैठ के आराम से जवाब दो। हाँ डर मत, कुछ नहीं कहते, बैठ जाओ। हाँ हाँ हाँ, तो फिर क्या क्या चाहिए था तुम्हें तुम्हारी भाभी में? आपको क्या लगता है आपके भाई के साथ कट जाएगा? क्यों, क्या अब तो हो चुका है तो काटनी पड़ेगी। बस कुछ पूछना एंकर, आप पूछ रहे थे आप एंकर आपको एक अच्छी बात बताना चाह रहा हूँ कि जब हम किसी के पास जाते ना इंटरव्यू देने तो पहले स्टडी करके आओ। आपके पास सवाल नहीं है पूछने के लिए? इंसान के कच्चे से उसकी औकात का अंदाजा ना लगाया जाए। नहीं नहीं, इंसान का यहाँ और यहाँ का देखा जाए। ये जो माइक है ना, तो यहाँ उनको तो गाइस मैं आपको बता दूंगा, एंकरिंग में तो देखो तुम कुछ कर नहीं सकते, वैसे भी तुम कुछ कर नहीं सकते, कुछ कर नहीं सकते तो कर नहीं सकते। मैं आपको बता देता हूँ, इसमें ये व्लॉग चौथी बारी में बन रहा है, फोर्थ टाइम, और हर बार व्लॉग 20-25 मिनट का बना था। उसके रीजंस ये है। अच्छा अगर मैं पुराना व्लॉग डाल दो ना, मज़े आ जाएंगे मज़े जिंदगी के। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि दिस इज एंड ऑफ अवर वीडियो, होप यू गाइस लव इट। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर भूलना। तो मिलते हैं बहुत जल्दी न्यू लोग के साथ, तब तक के लिए बाय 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 बाय। तो इसी के साथ आज का लोग होता समाप्त।